आज हम बना रहे हैं गुड़ सोंठ की छोटी छोटी गोलियां, जिससे सर्दी खांसी नहीं हो पाएगी और अगर हो गई है तो मिनटों में सही भी हो जाएगा। स्वागत है आपका पुष्पांजलि की रसोई में। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। नई नई रेसिपीज़ के लिए अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक भी कीजिएगा। बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए जिससे आपको तुरंत में नोटिफिकेशंस मिलती रहें। तो चलिए इसे हम बनाना स्टार्ट करते हैं। बहुत ही सिंपल और जल्दी बनने वाली ये रेसिपी है और सर्दियों में बिल्कुल परफेक्ट रेसिपी है। अब इसके लिए ये 2 बड़ी ढेली गुड़ ले लिया है और इसे अब हम छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। मेरा गुड़ ये सॉफ्ट है तो इसलिए मैं चाकू से कट कर रही हूँ। आप चाहें तो इसे कूट कर छोटे छोटे टुकड़े कर सकते हैं, जिससे भी आप इजीली कर पाएँ वो चीज़ इसमें हम कर लेंगे। गुड़ बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, बहुत ही फ़ायदा करता है। हीमोग्लोबिन बढ़ाता है, आयरन बहुत होता है, तो बहुत ही फ़ायदेमंद होता है और सर्दियों में तो स्पेशली ये सारी चीज़ें बहुत ही फ़ायदा करती हैं। इस तरह से गुड़ को हमने कट करके ले लिया है महीन महीन सा, और ये हम 2 कप गुड़ ले रहे हैं 2 ढेलों से। इनका 2 कप गुड़ हमने लिया है टोटल, और इसे हम एक बर्तन में निकाल कर रख लेंगे। और अब एक कढ़ाई में 2 बड़े चम्मच घी डाल देंगे और घी जैसे ही गर्म होगा इसमें 1/4 कप बादाम ले लिया है। इसे हम थोड़ा सा भून लेंगे, बस आधा 1 मिनट भूनेंगे। बादाम बहुत फ़ायदेमंद होता है, इसलिए इसे भी हम ऐसे भून लेंगे। स्वाद इससे बहुत ही टेस्टी हो जाता है भूनने से। और अब इसे हम निकाल लेंगे, बस आधा मिनट तक भुना है और इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। और अब उसी कढ़ाई में 1/4 कप ही काजू ले लिए हैं, उसे भी हम रोस्ट कर लेंगे। बस आधा मिनट तक इन्हें भी रोस्ट कर लेंगे। देखिए हल्के से गुलाबी से हो गए हैं, गोल्डन से। अब इन्हें भी हम निकाल लेंगे। बहुत ही टेस्टी से ये तैयार होते हैं। इसे भी हम प्लेट में निकाल कर रख लेंगे। और अब 1/4 कप अखरोट ले लिए हैं, इसे भी डालकर रोस्ट कर लेंगे। अखरोट ब्रेन के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, बहुत ही हेल्दी होता है हमारे लिए। इसे भी हम रोस्ट कर लेंगे। ऐसे ही भूनने से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ जाता है, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। बस आधा आधा मिनट इन सबको भूनकर हम निकाल लेंगे। और अब थोड़ा सा घी और डाल लेंगे कढ़ाई में, और उस घी में हम थोड़ी सी गोंद भून लेंगे। 1/4 कप ही गोंद ले ली है, इसे भी हम भून लेंगे। अच्छे से भून लेंगे जिससे गोंद हमारी अच्छी तरह से जब खिल जाएगी, पक जाएगी। बहुत ज़्यादा घी डालकर नहीं भून रहे हैं, ताकि सब लोग इजीली खा पाएँ, उस हिसाब से इसे तैयार कर रहे हैं। देखिए गोंद भी अच्छे से भून गई है, इसे भी हम निकाल लेंगे। गोंद भी बहुत ही फ़ायदा करती है, बहुत ही अच्छी होती है और विंटर्स में बहुत ही फ़ायदेमंद होती हैं ये सारी चीज़ें। इन्हें भी हम निकाल लेंगे। अब हम ये सारे ड्राई फ्रूट्स ठंडा होने देंगे। और अब हम फिर से थोड़ा सा 1 चम्मच घी डाल दिया है और थोड़ा पोस्ता दाना लिया है, इसे अब हम भून लेंगे। उसी कढ़ाई में पोस्ता दाना हम भून लेंगे। बस इसे भी थोड़ी देर ही भूनना है, बहुत ज़्यादा नहीं करना है। अब पोस्ता दाना हो गए हैं। अब इसमें हमने जो गुड़ तैयार करके रखा था उसे डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मेल्ट होने देंगे। 2 कप गुड़ लिया है, इसे डाल दिया है और अच्छी तरह से इसे मेल्ट करेंगे। लगातार चलाते रहेंगे ताकि वो नीचे चिपके मत।
गैस की फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे, बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं रखेंगे गैस, नहीं तो गुड़ जलने लगेगा, तली पे लगेगा इसलिए। और ड्राई फ्रूट्स सब ठंडे हो गए हैं, इधर हम इन्हें पीस लेते हैं। इस तरह से इसे पीस लिया है। आप चाहें तो दरदरा सा भी रख सकते हैं ड्राई फ्रूट्स को, बहुत ज़्यादा फाइन पाउडर बनाने की ज़रूरत नहीं है। पर अगर आपके घर में बच्चों को ज़्यादा दरदरा नहीं पसंद करते हैं तो आप बारीक करके पीस लीजिए। या कभी घर में बड़े बुज़ुर्ग हैं, उन्हें भी दरदरा सा ड्राई फ्रूट्स खाने में दिक्कत होती है, तो आप इस तरह से बारीक सा पीस कर इसे बना सकते हैं, तो वो भी ईज़िली वो लोग भी खा सकते हैं इसे। अब गुड़ अच्छे से देखिए मेल्ट हो गया है। और अब सर्दियों में सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट जो है वो सौंठ है, इसका भी यूज़ हमें करना है। इसमें हमने 2 बड़े चम्मच सौंठ डाल दिया है, उसका पाउडर। और अब इसे भी हम भून लेंगे। सौंठ हम गर्मियों में नहीं खाते हैं क्योंकि ये गर्म होती है, सर्दियों में बिल्कुल परफेक्ट रहती है, हमारे शरीर को अंदर से गर्मी देती है, बहुत ही फ़ायदेमंद होती है, इसलिए हम सौंठ का यूज़ करते हैं। इसे गुड़ के साथ अच्छी तरह से भून लेंगे। इस तरह से इसे लगातार चलाते रहेंगे और इसे भून लेंगे। 1.5-2 मिनट सौंठ को भून लेंगे और इसके बाद हम इसमें ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे जो हमने पीस कर तैयार किए हैं, और इसे अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसे लगातार हम चलाते रहेंगे 2-3 मिनट तक। धीमी फ्लेम में इसे लगातार चलाते रहेंगे जिससे ये बनने लायक हो जाएगा। कढ़ाई छोड़ने लगेगा तब तक हम इसे चलाते रहेंगे। देखिए गाढ़ा हो रहा है धीरे धीरे। 2-3 मिनट में गैस बंद कर दी है और अब इसमें अभी आंच है, इसलिए इसे थोड़ी देर हम और चला लेंगे ताकि और अच्छे से भुन भी जाएगा और अच्छी तरह से इसमें थोड़ा सा जमने लायक हो जाएगा। देखिए कितने अच्छे से रेडी हो गया है और अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। एक घी लगी हुई प्लेट में निकाल लिया है ये बैटर सारा, और अब इसे हम हल्का सा स्पून से हम इसे फैला लेंगे जिससे थोड़ा सा ये गुनगुना हो जाए, क्योंकि अभी बहुत गर्म है। इसे अच्छे से फैला लेंगे, बिल्कुल ठंडा नहीं करेंगे, बस फैला लेंगे, हल्का सा गुनगुना हो जाए। और इसे हम चेक भी कर लेंगे कि गोलियां हमारी बन रही हैं। धीरे धीरे इसे हम चेक करेंगे उठाकर कि लड्डू हम बना पा रहे हैं या नहीं, तब हम इसे बनाना स्टार्ट करेंगे। अब इसका हल्का गुनगुना हो गया है। अब इसके हम इस तरह से छोटे छोटे से गोलियां बना लेंगे, छोटे छोटे से लड्डू बनाकर तैयार कर लेंगे। इस तरह से इनके हम लड्डू बना लेंगे, छोटी छोटी सी गोलियां बना लेंगे। और ये गोलियां आराम से आप पूरी सर्दियों में खाइए। बच्चों को 1 गोली दीजिए और बड़े 2-3 गोली खाकर रोज़ खाइए, इससे सर्दी खांसी से बचे रहेंगे। दूध के साथ, चाय के साथ इसे खाइए, बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, बहुत ही अच्छा होता है, बहुत ही एनर्जी से भरपूर होता है। और गुड़ है, इसमें सौंठ है, ड्राई फ्रूट्स हैं, जो हर चीज़ हमें फ़ायदा करती है और सर्दियों में स्पेशली बहुत ही अच्छी रहती है, इसलिए इसे बनाकर खाइए। ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यमी बनते हैं। और देखिए 15 मिनट में ही ये रेसिपी हमारी बनकर तैयार हो गई है। बहुत ही जल्दी ये लड्डू भी बनकर तैयार हो गए हैं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें, और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। जल्दी मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ। थैंक यू फॉर वॉचिंग।